أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون أحمد ربي الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله مستكملين شرفاء وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما امید ہے اللہ تعالیٰ کی خیر و عافیت اس کے رحم سے ہم سب اپنے ایمان اپنے اسلام اور اپنی صحتوں کے ساتھ خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے لاسٹ سیشن میں ہم نے یوسف علیہ السلام کے خلاف جو ایک پلاٹ اور ایک اسکیم ان کے بھائیوں نے کی تھی اس کو ہم نے سٹارٹ کیا تھا کس طریقے سے انہوں نے پہلے پلاننگ کی اور اس پلاننگ کے تحت اپنے جو والد محترم تھے ان کو بڑے مختلف انداز سے انہوں نے کنونس کرنے کی کوشش کی اور اس کے بعد کسی نہ کسی طریقے سے لے کے چلے بھی گئے یوسف علیہ السلام کو اور اس کے بعد انہوں نے ان کو ایک گہرے کنویں کے اندر ڈالا جسے غیابت الجب کہا جاتا ہے اور جب ان کو اس میں ڈال رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو یہ وحی کی کہ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا کہ تم ضرور بالضرور ان کو اس معاملے کی اس خبر کی اس واقعے کی اطلاع دو گے وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اس حال میں کہ ان کے وہم و گمان ان کے شعور کے اندر بھی یہ بات نہیں ہوگی اس کے بعد آگے آج ہم کنٹینیو کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ وہ آئے اپنے والد صاحب کے پاس اور انہوں نے اور خاص طور پہ آئے عِشَاءً رات کے وقت یبکون اور روتے ہوئے آئے اور انہوں نے کہا یا ابانا اے ہمارے والد صاحب اِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ یقیناً ہم چلے گئے تھے تھوڑا سا یہ دوڑ میں کائنڈ آف ریسنگ میں وَتَرَقْنَا یوسف اور ہم نے یوسف کو چھوڑ دیا تھا عِنْدَ مَتَاعِنَا اپنے سامان کے پاس فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ اور پھر اس کو بھیڑیا کھا گیا وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا اور آپ ہرگز ہم پر یقین کرنے والے نہیں ہیں وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ اگرچہ ہم سچی کیوں نہ بولیں اس آیت کے اندر سب سے غور کرنے والا غور طلب جو لفظ ہے وہ ہے عشاء کا ورڈ کہ وہ اپنے والد صاحب کے پاس عشاء کے ٹائم میں آئے تو اس کی بڑی حکمتیں ہیں کہ وہ رات کے وقت کیوں آئے اس کے دو ریزنز بنتے ہیں ایک تو یہ کہ دیکھیں جب ایک انسان جھوٹ بول رہا ہوتا ہے تو جھوٹ بولنے کے اندر اور خاص طور پہ اتنا بڑا جھوٹ چلیں انسان چھوٹے موٹی چیزیں غائب کر دے سمجھ میں بھی آتا ہے چار پیسے آگے پیچھے کر دے کچھ سامان آگے پیچھے کر دے
कुछ बिजनेस में आगे पीछे हेरा फेरी करते, चले उसको समझ में आता है इंसान अपने जो है ना वो नियत के एतबार से कर लेता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने भाई गायब कर दिया। अब जाहिर सी बात है उसको गायब करने के अंदर पूरा जो प्रोसेस किया, अब आके उन्होंने अपने वालिद साहब के सामने हाजिरी तो देनी है, तो अब एक इंसान कैसे इसको कैरी कर सकता है। और साथ के साथ 10 भाई, 10 के 10 में इतना सिंक्रोनाइज और इतना अलाइंड होना है अपने एक्सप्रेशंस के साथ, अपने जेस्चर्स के साथ, अपने रवैयों के साथ, अपनी बात में वजन डालने के साथ, कि जब वो बात करें तो उनकी बात बड़ी कन्विंसिंग होनी चाहिए। तो इस वजह से उन्होंने रात का वक्त चूज़ किया कि जब वो बात कर रहे हों, जब वो अपना झूठ साबित कर रहे हों, तो उनको ज़्यादा जो है ना तगोदो करने की कोशिश ना करनी पड़े, और मतलब ज़्यादा उनको मेहनत करने की कोशिश ना करनी पड़े, बस वो बात करें और उनकी बात काबिल कबूल हो जाए, नंबर 1। दूसरी जो हिकमत है इसके अंदर वो ये है कि ईशा का जो टाइम उन्होंने चूज़ किया वो इस वजह से भी था कि कभी कभी ऐसा मामला का दिन में हो जाए हमारे साथ, तो हम जाके उसको कहीं ढूंढ भी लेते हैं, हम उसके बारे में थोड़ी सी तफ्तीश भी कर लेते हैं, इन्वेस्टिगेशन भी कर लेते हैं, लेकिन टाइम उन्होंने ऐसे चूज़ किया कि रात का वक्त। अब आप इसको आज के दौर में कयास ना करें, इसको आप बहुत साल पहले ले जाएं, मतलब 1000-2000 साल पहले, वहाँ अगर आप देखें तो उस वक्त कितनी सिविलाइजेशन होगी और उस वक्त क्या लाइफ होगी। और मैं तो आज भी कहता हूँ बहुत सारे शहर ऐसे हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जिसमें नाइट लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती। बहुत सारी अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं जो लोग वहाँ पर रहते हैं, तो ये अहवाल बताते हैं कि जो भी हमारी लाइफ है वो मगरब तक है, चाहे वो आप साउथ अफ्रीका भी ले लें, बड़ी एक स्टैब्लिश सिविलाइजेशन है, लेकिन आप बड़े बड़े शहर भी ले लें, केप टाउन और सब, मतलब चीज़ें ठीक है खुली होंगी, लेकिन लोग जो है ना अपने हालात की वजह से और सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से मगरब के बाहर निकलने से जो है ना वो कतराते हैं, घबराते हैं। तो आज भी ये दौर है, हालांकि टेक्नोलॉजी और जो है ना सोलर एनर्जीज और हमारे पास जो है ना डिफरेंट काइंड की जो है ना एनर्जीज एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन स्टिल हम जो है ना नहीं जा सकते, नहीं जाते, अवॉइड करते हैं रात के सफ़र का। तो उस ज़माने में सोचे, और पता नहीं वो कितनी दूर लेके गए होंगे, कोई 10-15-25 किलोमीटर दूर, अब वहाँ जाके बंदा रात में कहाँ ढूंढेगा, किस तरीके से होगा। तो इस वजह से भी उन्होंने रात का टाइम चूज़ किया कि जाके कोई फर्दर इन्वेस्टिगेशन ना कर सके। बंदा जाता है ना, देखता है अच्छा जी हाँ ऐसा वैसा हुआ था, तो ज़्यादा वो इन्वेस्टिगेट ना कर सके। और यबगून रोते हुए आए सारे दहाड़े मारते हुए, और अपने वालिद साहब को उन्होंने बोला कि हमने अपने भाई को पीछे छोड़ दिया था, और उसके साथ साथ वो एक एविडेंस के तौर पर क्या लेके आया, वजह वो आला कमीज ही बिदा मिन कदिब, और वो एक अपने भाई की एक कमीज लेके आया जो वो पहने हुए थे, और उसके ऊपर झूठा खून लगा हुआ था। और इसके अंदर बहुत सारे अहतमालात हैं, मतलब पॉसिबिलिटी है कि जाहिर सी बात है जब आप एक बेडुइन लाइफ, एक देहाती ज़िंदगी गुजारते हो, तो आपको पता होता है कि लेट सपोज कोई भेड़िया भी किसी को खा रहा है, या किसी शेर ने, किसी चीते ने भी किसी पर हमला किया है, तो वो कहाँ से शुरू करता है, तो ज़्यादातर या तो गर्दन से दबोचेगा या फिर टांग से पकड़ेगा। अब उसमें अगर वो खून जो है ना डायरेक्ट सीने पर आ रहा है, या मुख्तलिफ बहुत सारे रीजन्स हो सकते हैं, तो उसके तहत याकूब अलैहिस्सलाम ने इसको पकड़ा कि वो जो खून लगा के आए वो असल में याकूब, वो असल में यूसुफ अलैहिस्सलाम का खून नहीं था, बल्कि वो किसी जानवर को ज़बह करके उन्होंने लगा दिया। दूसरी बात ये कि जो टाइम कैलकुलेशन होती है, ये आपने अक्सर बकरीद में देखा होगा कि खून जब गिरता है कुर्बानी का, तो बाद में वो थोड़ा सा गाढ़ा होके डार्क ब्राउन या फिर काला होना शुरू हो जाता है। अब वो जो खून था वो थोड़ा रेडिश था, लग रहा था बिल्कुल फ्रेश है। तो इस वजह से बहुत सारे रीजंस की वजह से उनको बोला गया बिदम इन कदिब के जी वो झूठा खून लगा गया है। तो जब याकूब अलैहिस्सलाम ने उस खून को देखा, उस पूरे किस्से को सुना, उन्होंने कहा बल सवरत लकुम अनफुसकुम अमरा, उन्होंने उसी वक्त उसको डिनाई कर दिया और कहा कि मामला ऐसा नहीं है जो तुम कह रहे हो कि भेड़िया ने उसको खा लिया और उसको ले गया, और तुम तो उस्बा थे, अपने आप को एक बड़ी जमात क्लेम करते थे, कंसिडर करते थे, बल्कि उन्होंने कहा सवरत लकुम अनफुसकुम अमरा, तुम्हारे नफ्सों ने, तुमने खुद मिलके कुछ ना कुछ ऐसा फैब्रिकेट कर दिया है, नफ्सों ने कोई चीज़ मुजयन कर दी है, ये असल में रियलिटी ऐसी नहीं है, फैक्ट्स एंड फिगर्स के बिल्कुल अगेंस्ट है। और साथ साथ याद रखिएगा कि याकूब अलैहिस्सलाम को वो ख्वाब भी याद है जिसमें उन्होंने अहद आशर कौकबा, 11 सितारे देखे हैं, व शमसा वल कमर, और सूरज और चाँद को देखा हुआ, तो उनके माइंड में वो प्रिडिक्शन है, मौजूद है, वो होप मौजूद है, और वो जैसे जैसे हम आगे चलेंगे वो होप आपको आगे दिखती रहेगी। आगे वो कहते हैं वल्लाहु मुस्तआनु अला मा तसिफून, और अल्लाह ताला जो है वो मदद करने वाले हैं उस बात के ऊपर, फसबरुन जमील, मैं मेरा काम क्या है, सब्र जमील करना।
और अल्लाह ताला मदद करने वाले अलामात वसीफुन जो तुम बयान कर रहे हो। अभी जो सब्र जमील है, हम भी अक्सर दुआओं के अंदर इस चीज़ का बड़ा तस्करा करते हैं कि अल्लाह ताला जी मरहूम चले गए, माशाल्लाह बड़े नेक थे, अल्लाह ताला लवाहिकीन को सब्र जमील की जो है ना तौफीक अता फरमाए। तो सब्र जमील होता क्या है असल में? देखिए जी, एक इंसान किसी हादसे का शिकार हो, एक इंसान किसी गम का शिकार हो, एक इंसान किसी मसले का शिकार हो, तो बाय हुक और क्रुक सब्र तो उसने करना ही करना है। और अल्लाह ताला जो है ना जहनुमियों को भी ये बोलेगा कि तुम अब जो है ना खुशी से आओ, तुम गम से आओ, तुम कुछ भी करो, तुमने आना है यहाँ पे, तुमने सफ़र करना है, तुमने बर्दाश्त करना है, तुम कुछ भी कर लो। तो इंसान के ऊपर जो आजमाइशें और मुश्किलात और परेशानियाँ, ये तो आनी है, ये तो तकदीर में लिखी हुई है। और मैं हमेशा समझाता हूँ, इंसान की जो ज़िंदगी है वही पाँच उंगलियों की तरह होती है, कोई बड़ी, कोई छोटी, कोई पतली, कोई मोटी, मतलब तो आपको हर जगह जो है ना लाइफ में कोई एक बैलेंस नहीं मिलेगा कि जी आपकी लाइफ बिल्कुल स्मूथ चल रही है। अगर आपने लाइफ को समझना हो, ज़िंदगी को समझना हो, तो आप अपनी हार्ट बीट को देखें। हाँ, या तो आप चाहते हैं कि आपकी हार्ट बीट की जो वो विजुलाइजेशन है स्ट्रेट हो जाए, वो मुर्दों को नसीब होती है। जब इमाम शाफी से पूछा ना किसी ने कि जनाबे वाली सुकून कब मिलेगा इस दुनिया के अंदर, तो उन्होंने जवाब दिया, सुकून जो है ना कब्र में मिलेगा, बस कब्र से बाहर सुकून नहीं, कब्र के अंदर सुकून है। तो वो जो विजुलाइजेशन है ना हार्ट बीट की, वो सुकून मरने के बाद होता है। ज़िंदगी क्या है? वो हार्ट बीट का नाम है। कभी हार्ट बीट ऊपर जाती है, कभी ज़िंदगी ऊपर जाती है, कभी हार्ट बीट नीचे आती है, कभी ज़िंदगी नीचे आती है। तो ये चीज़ें ज़िंदगी। तो सब्रुन जमील, तो आपने क्या करना है? सब्र जमील करना है। और इमाम राजी इसके ऊपर बड़ा प्यारा लिखते हैं कि सब्र जमील, सब्र जो होते हैं वो दो किस्म के होते हैं। एक सब्र वो होता है जमील होता है, और एक सब्र वो होता है जो गैर जमील होता है, जो अच्छा नहीं होता लेकिन होता वो सब्र ही है। तो सब्र जमील क्या है? कि जिसके अंदर इंसान आहो बुका ना करे, जिसके अंदर इंसान शिकायत ना करे, जिसमें इंसान के पास शिकवे ना हो, जिसमें इंसान के पास जो है वो आहोजारी ना हो, खामोश हो जाए। और मैं हमेशा से ये बात कहता हूँ, इंसान अपनी खुशी भी यहाँ मनाए, अपना गम भी यहाँ मनाए। अल्लाह के रसूल सल्लम के जो बेटे थे, उनकी वफ़ात होती है, अब गम इतना बड़ा है, इतना बड़ा गम है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लम की आंखों से सिर्फ आंसू जारी होते हैं। और आज हम अपनी सोसाइटी के अंदर देखें, जब हमारे पास हादसात आते हैं और बड़े से बड़े सानहात भी हो जाते हैं, हम अपना वो जो कंट्रोल है उसको छोड़ बैठते हैं, हम कंट्रोल नहीं कर सकते, और हम मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है ना उस चीज़ों को देखते हैं। किस तरीके से एक इंसान अपने गम का इजहार कर रहा है, कोई सीना पीट रहा है, कोई बाल अपने नोच रहा है, कोई अपने कपड़े फाड़ देता है, कोई जो है ना अपने पर्दे ख़राब कर देता है, मतलब लोग आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं। मतलब ये आप आउट ऑफ कंट्रोल कैसे हो गए इतना? अल्लाह के रसूल को देखें ना, उनके ज़िंदगी में उनकी साहिबजादियों की फौतगी होती है, उनकी ज़िंदगी में उनकी वाइफ की फौतगी होती है, उनकी ज़िंदगी में उनके बेटे की फौतगी होती है। मतलब बेटियां तो चलो थी, और कुफार का इतना प्रेशर, उसके बाद एक नरीना औलाद होती है, और उसके बाद भी वो थोड़े अरसे बाद ही उसकी फौतगी हो जाती है। मतलब एक गम का पहाड़ है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लम ने कभी वो जो सब्र का जो पैमाना है उसको लबरेज़ होने नहीं दिया, उसको कभी छलकने नहीं दिया, उसको मेंटेन किया, अपने वक़ार को मेंटेन किया, अपने सब्र को पिया, उस गुस्से को पिया, उस गम को पिया, उसका इजहार नहीं होने दिया। तो ये बड़ी बातें होती हैं इंसानों की। और एक अच्छी मशीन और एक अच्छा इंसान, याद रखिएगा, जब उसके ऊपर स्ट्रेस और वर्कलोड ज़्यादा पड़ता है ना, तब पता चलता है कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। काम वाटर्स के अंदर तो बड़े बड़े इंसान स्विमिंग कर लेते हैं, लेकिन जब रफ़ वाटर होता है, जब समंदर में तुगयानी होती है, तब पता चलता है कौन सा स्विमर अच्छा था और कौन सा सिर्फ बातूनी था, जिसको सिर्फ बातें करने आती थी, तब वहाँ पर अंदाज़ा होता है। तो ये दौर होते हैं जहाँ पर इंसान जो है ना सब्र जमील करता है और सब्र करता है वहाँ पे, और अल्लाह के साथ लॉ लगाता है। और आगे याकूब अलैहिस्सलाम का आप देखेंगे, इन्नमा अश्कु बसी, सब्र की फर्दर डेफिनेशन उन्होंने बता दी कि इन्नमा अश्कु बसी व हुज़्नी इलल्लाह, मेरा जो ज़ाहिर होने वाला गम है और जो मेरी छुपी हुई बेकरारी है, या अल्लाह इसकी शिकायत मैं सिर्फ तुझसे करता हूँ, व हुज़्नी इलल्लाह व अलमु मिन अल्लाह, या अल्लाह मैं सिर्फ तेरे पास ये गम लेके जाता हूँ। और ये सलीका उन्होंने क्यों सिखाया हमें कि हमें अपने गम, अपनी परेशानियाँ, चाहे वो ज़ाहिरी हों चाहे वो छुपी हों, हमें अल्लाह के पास लेके जाना है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के अलावा उसको कोई दूर नहीं कर सकता। अल्लाह उस गम को जानता है, अल्लाह उन मुश्किलात को जानता है, अल्लाह चाहेगा तो दूर होगा, अल्लाह चाहेगा तो वो चीज़ बढ़ेगी, अल्लाह चाहेगा तो वो चीज़ कम होगी।
तो इस वजह से याकूब अलैहिस्सलाम का दर्स ही हमेशा से ये था, इन्नमा अश्कू बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह, या अल्लाह मेरा गम जाहिर होने वाला और मैं छुपी हुई बेकरारी, या अल्लाह मैं तेरी तरफ तेरी बारगाह में मैं लेके जाता हूँ, मैं किसी इंसान को बिठा के मजमे को कौम को मैं उसको गम नहीं सुनाता, मेरा गम मेरे अंदर है या फिर तेरी तेरे दरबार के अंदर है। तो इस तरीके से उन्होंने सब्र जमील किया। और सब्र गैर जमील क्या होता है कि जब आप उसका इजहार कर दें, जब आप उसमें कोई अल्लाह ताला से शिकवा शिकायत कर दें, या फिर आप अल्लाह ताला से कोई ऐसे कलिमात अदा कर दें जो उसके शायन शान नहीं हैं, जो सब्र के लायक नहीं हैं, ये सारे एलिमेंट्स होते हैं जिनको हम कहते हैं जी ये सब्र गैर जमील है। और आगे वो कहते हैं वल्लाहुल मुस्तआन वला मा तसिफून, और अल्लाह ताला मदद करने वाला है जो तुम बयान कर रहे हो। अब इसमें अच्छा एक चीज़ बड़ी प्यारी जो है वो हम पीछे छोड़ गया, उसको मैं डिस्कस करता हूँ। ये जो वर्ड है ना, ये जो सेंटेंस ऑफ सबरुन जमील, ये जुमला इस्मिया है। अरबी के अंदर दो किस्म के जुमले होते हैं, एक जुमला इस्मिया होता है और एक जुमला फेलिया होता है। अगर ये जुमला फेलिया होता और होना भी असल में वो चाहिए था, उसका मतलब था असबिरु सबरन जमीला, कि मैं आज बहुत सब्र करूँगा, लेकिन उन्होंने जुमला फेलिया यूज़ करने के बजाय जुमला इस्मिया यूज़ किया। और अरबी लुगत के अंदर याद रखेगा कि जुमला फेलिया जुमला इस्मिया के कंपैरिजन किया जाए स्ट्रेंथ के एस्पेक्ट से या फिर कंटिन्यूटी और कंसिस्टेंसी के एस्पेक्ट से, दवाम के और इस्तमरार के एस्पेक्ट से, तो हमेशा जुमला इस्मिया जो होता है उसके अंदर आपको दवाम और हमेशा की ज़्यादा मिलती है। इसकी मिसाल ऐसे है कि जो भी हमारे पास जुमला फेलिया होता है उसके अंदर जो भी वर्ब यूज़ होता है, तो वर्ब्स हम जो भी यूज़ करते हैं उसके अंदर कोई ना कोई टेंस एग्जिस्ट करता है। फेल के अंदर कोई ना कोई टेंस होगा, या तो मैं आज कर रहा हूँ, या मैं फ्यूचर में करूँगा, या फिर मैं माजी में कर चुका हूँ। ये तीन ज़माने हर ज़ुबानों हर लैंग्वेज के अंदर होते हैं। तो जुमला फेलिया जो होता है वो हमेशा किसी ज़माने के साथ ख़ास होता है। और अगर वो कहते हैं कि जी मैं सब्र कर रहा हूँ, दैट मीन्स मैं फ्यूचर में नहीं करूँगा या फिर मैं माजी में नहीं करूँगा, लेकिन उन्होंने क्या किया, फसबरुन जमील जुमला इस्मिया यूज़ किया। जुमला इस्मिया के अंदर कोई टेंस नहीं होता, वो टेंस के साथ बाउंड नहीं होता और उसके अंदर हमेशा से दवाम होता है। मतलब उनको पता था कि यहाँ से जो अब ज़िंदगी शुरू हो रही है उसमें बड़ा लंबा लॉन्गिंग कहते हैं ना, जिसको बहुत लंबा सब्र चाहिए, तब जाके ये मामला निपटेगा। बहुत आसानी से मेरा बेटा वापस आने वाला नहीं है, क्योंकि उसने उस मकाम तक पहुँचना है जहाँ वो गाँव से एक बहुत बड़े मकाम और मरतबे में पहुँचेगा, जहाँ पे 11 भाई और माँ बाप उसके सामने सजदा रेज होंगे, और जहाँ पे उससे वो एक तरीके से सदका मांगने जाएंगे। वजह सैयार, फिर जो गैर ज़रूरी बातें हैं वो अल्लाह ताला उसको स्केप कर देते हैं, फिर पॉइंट की तरफ आते हैं। वजह सैयार, फिर एक राह चलता काफिला आता है, जिस तरह के तिजारती काफिले होते हैं और मुख्तलिफ काफिले होते हैं, कैरावान जिसको कहते हैं, तो एक राह फिरता जो है काफिला आया। फ़ारसलू वारिदहुम फ़ादला दलवा, तो उन्होंने अपनी पानी की नीड्स को पूरी करने के लिए अपने वारिद को भेजा। वारिद कहते हैं जो कुएं में जाए, जाके डोल डाले और जाके वहाँ से पानी भर के वापस लेके आए। तो जैसे ही उसने डोल डाला, कौल या बुशरा हाजा गुलाम, जब उसने डोल ऊपर खींचा तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उस डोल के अंदर बैठ गए, पकड़ लिया उसको। और उसके बाद जैसे ही उसने ऊपर खींचा तो उसने देखा कि इसके अंदर तो बड़ा एक खूबसूरत सा और बड़ा एक खूबरू जवान बाहर आया। तो उसने कहा या बुशरा, ऐ खुशखबरी, हादा गुलाम, तो इस जंगल के अंदर अल्लाह ताला ने हमें ग़ुलाम दे दिया है। अब वो क्या करते हैं उस यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को, जो दुनिया के हसीन तरीन अल्लाह की मखलूक में से एक नबियों के बेटे, जिसको अल्लाह के रसूल सल्लम क्या कहते हैं, अल करीम उबनिल करीम उबनिल करीम उबनिल करीम, के ये तो वो हैं जिनकी तीन पुश्तों में ना नबी मौजूद हैं। तो सोचें कि बाप नबी, दादा नबी, पर दादा नबी, अल करीम उबनिल करीम इबनिल करीम इबनिल करीम, मतलब इज़्ज़त वाले के बेटे, इज़्ज़त वाले के बेटे, मतलब चार नस्लों नबूवत से भरी हुई, ऐसे शख्स को जंगल के अंदर एक राह चलता काफिला जो है ना छुपा लेता है, उठा लेता है। और जो आगे वर्ड है ना, इस पर बड़ा गौर करना है। अल्लाह कहते हैं असरूह मिगा, वो उनको क्या कर देते हैं, छुपा देते हैं बिज़ा के अंदर। बिज़ा कहते हैं वो सामान इंसान का जो ट्रेड के लिए, तिजारत के लिए इंसान अपने पास रखता है कि जिसके इवज़ कोई चीज़ वो ख़रीद सके। तो नबी के बेटे को उन्होंने सामान तिजारत बना दिया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, और उसका इन्होंने
एक और माना भी करते हैं कि असरू वर्ड है ना, इसके दो मीनिंग्स होते हैं और दोनों इनको अज़दाद कहते हैं, इसके दो मीनिंग्स होते हैं और दोनों बिल्कुल ऑपोजिट होते हैं, एक इसका मतलब होता है छुपाना और एक इसका मतलब होता है ज़ाहिर करना। तो इसके दो यहाँ पे तफसीर होंगी कि या तो उन्होंने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सामान तजारत में छुपा दिया, या फिर दूसरा तर्जुमा तफसीर ये होगी कि उन्होंने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सामान तजारत ज़ाहिर कर दिया, मतलब जब वो आगे जाएंगे पूछेगा ये लड़का कौन है, तो एक तफसीर क्या है कि वो बताएंगे जी ये ग़ुलाम है और ये बेचने के लिए। दूसरी तफसीर क्या है कि ज़्यादा पूछ के जब पता ना चले किसी को कि लड़का कौन है, उन्होंने इसको तजारत के सामान में छुपा दिया। और आगे अल्लाह ताला कहते हैं वल्लाहु अलीम बिमा यअमलून, और अल्लाह ताला बहुत खूब जानता है बिमा यअमलून, जो वो अमल कर रहे हैं। वशरऊहु बिथमनिम बख्सिन दराहिम मअदूदा, और उन सब ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बेच दिया। मैं कहता हूँ एक गम, आज सोचें ना, आज भी चाइल्ड ट्रैफिकिंग होती है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, ये गम जो है ये गम वही माँ बाप समझ सकते हैं कि जिनकी औलादें वापस नहीं आई आज तक। और जब हम ऐसे लोगों की बात करते हैं कि जिनकी औलादें वापस नहीं आईं, या चले औलादों की बात ना करें, जिसका कोई चाहने वाला, जिसका रिश्तेदार आज तक वापस नहीं आया, तो वो इंसान जिसकी जिसके चाहने वाले की फौतगी उसके सामने हो गई है, चाहे वो माँ बाप हो, चाहे वो फैमिली मेम्बर हो, चाहे वो छोटे हो, चाहे वो बड़े हो, वो गम फिर भी काबिल बर्दाश्त है। उसको अपने हाथों से जाके दफनाता है, उसको पता है मैं कहाँ हूँ, मैं किधर हूँ। और फिर कभी दिल भारी हो जाए, गम बहुत बढ़ जाए, तो इंसान कब्रस्तान जाके दिल हल्का भी करके आ जाता है, चार बातें करके आ जाता है, हालांकि हमें पता है वो सुन भी नहीं सकता। लेकिन इसके बनिस्बत वो इंसान जिसको पता ही ना हो कि उसका चाहने वाला कहाँ है, किस हाल में है, ये वो गम होता है वल्लाही तल्लाही बिल्लाही, पूछें उन लोगों से, कि जो चाहते हुए भी ख़त्म नहीं होता, क्योंकि दिल को करार ही नहीं मिलता, बस वो एक उम्र के हिसाब से हमेशा जो है ना एक कैलकुलेशन करते रहते हैं कि उनकी उम्र इतनी थी, तो सात वाले तो यहाँ पहुँच गए, दो का इंतकाल हो गया, दो रह गए हैं, तो हो सकता है वो ज़िंदा हों, हो सकता है उनकी फौतगी हो गई हो सकता है वो ये काम कर रहे हों, हो सकता है, तो वो हो सकता है मेरा दिल में एक ऐसा बेकरार और बेचैनी जो याकूब अलैहिस्सलाम के साथ ही हमें दिख सकती है, मिल सकती है, उसके अलावा नहीं। दूसरा इसमें एक और बड़ा प्यारा पॉइंट मैं आपको समझाऊँ कि जो इंसान ये कहता है ना कि उसका गम कोई समझ नहीं सकता, तो मैं हमेशा से ये कहता हूँ कि वो कुरान और हदीस पढ़ लें। कोई ऐसा गम नहीं है और कोई ऐसा मसला नहीं है जिसका तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान हदीस में ना किया। हर चीज़ आपको मिलेगी कुरान में। अल्लाह कहता है ना इन्ना अंज़लना इलैकुम किताबन, यकीनन हमने तुम्हारी तरफ किताब को नाजिल किया, फ़ीही ज़िक्रुकुम, इसमें तुम्हें ज़िक्र किया है, तुम्हारी खुशियों को इसमें ज़िक्र किया है कि अपनी खुशियाँ सेलिब्रेट कैसे करनी है, तुमने अपनी खुशियों में, अपनी खुशहाली के ज़माने में, तुम्हें अपने शुक्रगुजारी के ज़माने में किस तरह का बर्ताव और एटीट्यूड रखना है, और ये भी बता दिया है इसके अंदर कि तुमने अपने गम कैसे संभालना है, तुमने अपनी मुश्किलात को कैसे डील करना है, और उस वक्त तुम्हारा रवैया और तुम्हारा जो है मिजाज क्या होना चाहिए, वो सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने बता दी। तो वह शरऊ उन्होंने बेच दिया यूसुफ अलैहिस्सलाम को बिसमनिन, एक कीमत में जिसकी सिफत क्या है, बख्सिन, बहुत ही कम। और बख्सिन का एक माना यह भी है बड़ी बेबरकती कीमत, और बख्सिन का मतलब ये भी होता है कि वो जुल्म वाले पैसे थे, बख्सिन का मतलब ये होता है कि वो हराम के पैसे थे, और वो ख़रीदने वालों को भी पता था, बेचने वालों को भी पता था। वशरऊहु बिसमनिन बख्सिन, कि वो बहुत ही कम कीमत थी, दराहिम मअदूदा, और वो कुछ दिरहम थे मअदूदा, बड़े गिने चुने हुए। तो पहले ज़माने का एक उसलूब था कि जब दिरहम और दीनार जो थे वो कम होते थे तो वो उसको गिनते थे, और जब दिरहम और दीनार ज़्यादा होते थे तो उसको तोल के देते थे। तो सोचे एक नबी की कीमत लग रही है, और पैसे भी कितने कि दराहिम मअदूदा, बड़े गिने चुने। वकानु फीही मिन ज़ाहिदीन, और वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में ज़्यादा रग़बत नहीं रखते थे, उन्होंने उनको अंडर एस्टिमेट किया, और उन्होंने उनकी असल कीमत नहीं लगाई। मतलब एक इंसान आज़ाद इंसान की कीमत लगाता ना, आप एक इंसान आज़ाद इंसान की कीमत लगाते हो तो ज़्यादा होती हो, तो वकानु फीही मिन ज़ाहिदीन, तो उसके बारे में बड़े बेरगबत थे। वक़ौल लदिश तराहु मिन मिस्र लिम्रअतिही, कहा उसने जिसने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा था मिस्र में, लिम्रअतिही, ख़रीदने के बाद अपनी बीवी से, अक्रिमी मस्वाहु,
तुमने क्या करना है, इसका ठिकाना बड़ा मोजिस रखना है, क्योंकि वो भी अजीज़ मिसर था, ये वो भी मिसर की बड़ी पोजीशन पे था। तो तुमने इसका क्या करना है, ठिकाना बड़ा अच्छा रखना है, क्योंकि वो बंदों के साथ रोज़ की डीलिंग करने वाले, उनको पता होता था कि ठीक है, आया तो ग़ुलाम बन के है, बिका तो ग़ुलाम बन के है, ख़रीदा गया तो ग़ुलाम बन के है, लेकिन ये किसी अच्छी लिनेज का लगता है, ये कोई आम ग़ुलामों जैसा नहीं लगता। तो ये पहचानने वाली जो आंखें होती हैं वो पहचान लेती हैं। तो उन्होंने अपनी बीवी को जाकर यही बोला, जिसका नाम मशहूर है जुलेखा, कि तुम इसका जो ठिकाना है वो बड़ा तुम अच्छा रखना, असा यनफाना, दो बातें बोली, उम्मीद है कि ये हमें कोई नफ़ा देगा, और नतखिदहू वलदा, या फिर हम इसको अपना बेटा ही बना लेंगे। यहाँ से एक बड़ा अच्छा पॉइंट है जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, उसे हम कहते हैं पॉजिटिव थिंकिंग, उसे हम कहते हैं अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान रखना। जब फिरौन ने इसी तरीके से मूसा अलैहि सलाम को, उनकी जो फिरौन की जो बीवी थी, उन्होंने उठाया, तो उधर भी कुछ इसी तरीके का किस्सा मिलता है हमें, कि जिसमें बताया गया कि दरिया में जा रहा था, एक छोटी सी बास्केट थी, उधर उठाया, तो उठाने के बाद जो है फिरौन ने वहाँ पे जो लफ्ज़ थे वो इतने पॉजिटिव नहीं बोले, और अगर बोले भी तो वो उनकी माँ ने बोले, जो फिरौन की जो जो फिरौन की वाइफ थी उसने बोले। तो कहने की बात ये कि अगर आप अल्लाह ताला से एक पॉजिटिव उम्मीद रखेंगे तो वो आपको हमेशा फ़ायदा ही देगा, जैसा कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बाद में जाके इस फैमिली को फ़ायदा दिया, जैसे कि लम अखुन हो बिलगैब, मैंने ख़यानत नहीं की अपने पालने वाले की गैर मौजूदगी में, लेकिन मूसा इस्लाम के बारे में फ़िरौन ने अच्छे अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए, तो वो उस तरीके से उनके लिए बेनिफिशियल नहीं हो सके। तो अल्लाह ताला जब ये कहते हैं ना कि अना आइंदा अब्दी जन्नी भी, मैं बंदे के गुमान के मुताबिक होता हूँ, वो अपनी अपनी ज़िंदगी के जो सराउंडिंग के अंदर जो भी हालात और जो भी इंसिडेंट्स हो रहे होते हैं उसके बारे में वो जो परसेप्शन बनाता है, मैं उसके हिसाब से फैसले करता हूँ। तो इस आयत से हमें क्या लेसन है, कि हम हमेशा अल्लाह के बारे में, अल्लाह के फ़ैसलों के बारे में, चाहे हमें अच्छे लग रहे हो चाहे वो बुरे लग रहे हो, हमेशा हमने क्या रखना है, अच्छा गुमान रखना है अल्लाह ताला से। और कुफार की सिफात में से सिफत थी, अल्लाह ताला के उनको कहते हैं वज़ानीन बिल्लाहि ज़न्नसु, कि वो अल्लाह के बारे में जो है ना बुरा गुमान रखते थे। और मोमिनिन की सिफात क्या है, वो हमेशा अल्लाह के बारे में अच्छी सिफत रखते, अच्छा गुमान रखते हैं। तो आगे वो कहते हैं वकदाली का, अल्लाह ताला कहते हैं वकदाली का मक्कन्ना अली यूसुफ फिल, इसी तरीके से हमने ठिकाना दिया यूसुफ को ज़मीन में, मतलब पहले ठिकाना नहीं मिल रहा था लेकिन अब ठिकाना दिया, और इस ठिकाने के पीछे आप हिकमतें तो देखें। आगे इसी यूसुफ ने, अल्लाह ताला कहते हैं ना कि जितना जो मैं जानता हूँ, वल्लाहु अलीमु बिमा यअमलून इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, या अल्लाह ताला अपने इल्म को जब इस्टेब्लिश करता है तो वो ये कहता है बार बार कि मैं जो जानता हूँ भाई तुम नहीं जानते वो बात। जब तुम जाहिल हो, जब तुम्हारे पास उतना इल्म नहीं है, तो तुम क्या करो, सिंपल भरोसा रखो अल्लाह के ऊपर। और ये भरोसा, ये हुस्ने ज़न, ये वो लोग हैं, ये वो चीज़ें हैं जो मुश्किल से एक इंसान करता है। ऐसे लोग बड़े मुश्किल से आते हैं, ये काम बड़ी मुश्किल से होता है, ये मान लेना कि भाई मुझे नहीं पता और अल्लाह सब कुछ जानता है। इस्तखारे में भी यही दुआ करते हैं ना कि असल के फौज का फाइन का तालमु वाला आलम, या अल्लाह क्योंकि आप जानते हैं मैं नहीं जानता, आप जानते हैं अल्लाह ताला मैं नहीं जानता, ये हम इस्तखारे के अंदर भी ये दुआ कर रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, वकदाली का मक्कन्ना ली यूसुफ, हमने इसी तरीके से यूसुफ अलैहि सलाम को ज़मीन में जगह दी। और याद रखेगा कजाली का जो लफ्ज़ आता है अक्सर व बेशतर कुरान में ये मौजज़ों के ऊपर बोला गया, कि ये मौजज़ों से कम चीज़ें नहीं होती। इब्राहिम अलैहि सलाम बोलते हैं भाई बुढ़ापे में औलाद होगी, कैसे होगी पता ही नहीं, अल्लाह ताला कहता है कजालिक। मरियम अलैहि सलाम को बोला गया जी आपकी भी औलाद होगी, कैसे कजालिक, कौला कजालिक अल्लाह यखलु माशा, कौला कजालिक अल्लाह यखलुकु माशा, इसी तरीके से अल्लाह ताला करता है। तो आप सूरह आले इमरान उठा के देखें, आप सूरह मरियम देखें, आप सूरह यूसुफ भी देखें, जहाँ अल्लाह ताला मौजज़े दिखा रहा होता है ना, अल्लाह ताला कहता है भाई इसी तरीके से होगा, ऐसा ही है। और अल्लाह ताला जब चाहता है इज़ा कवा अमरन, जब वो किसी फैसले के बारे में फ़ैसला कर देता है किसी मसले के बारे में, फ़ैन नमा यकूल लहू कुन फ़यकून, तो वो तो सिर्फ़ और सिर्फ कुन कहता है।
दो हर्फ हैं कुन, अल्लाह की ताकत देखनी हो ना, दो हर्फ हैं काफ और नून, इन दो के बीच में अल्लाह फैसले कर देता है। कुन पूरा होना नहीं होता, और उसके बीच में अल्लाह की है ना पूरी की पूरी जो जो फैसलों की जो ताकत है पूरी आ जाती है। तो अल्लाह ताला ने एक देहाती ज़िंदगी गुजारने वाले बच्चे को, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को, जिसने मुस्तकबिल में मिस्र का एक बहुत बड़ा बादशाह बनना था, आप देखें किस तरीके से ज़मीन में जगह दी। और मकन्ना से मुराद क्या है, वली नुअल्लिमहु मिन तावील हदीस, और ये हमने इस वजह से दी, रीज़न बता रहे हैं लाम तालील के साथ, ताकि हम तुम्हें क्या करें, हम तुम्हें सिखाएं, मिन तावील हदीस, बातों की हकीकत में से कुछ हिस्सा तुम्हें, थोड़ा इल्म तुम्हें भी हम अता करें ए यूसुफ। इस वजह से अल्लाह ने ठिकाना दिया, मतलब वो बातों को समझे, इसके अंदर वो सारी बातें आ जाएंगी कि जो एक बादशाह के लिए प्री रेक्विजिट होता है, जो एक बादशाह बनने का, जो एक हाकिम बनने का करिकुलम होता है, एक वो इंसान जिसने एक पॉलिटिकल लाइफ गुजारी हो, एक सोशल लाइफ गुजारी हो, या फिर उसने एक फैमिली ओरिएंटेड लाइफ बड़ी अच्छी गुजारी हो, और एक उसने पावरफुल लाइफ गुजारी हो, एक उसने इकोनॉमिक्स और पैसा और माल दौलत की रेल पेल के साथ एक लाइफ गुजारी हो, उसके एक्सपोजर्स के अंदर, और उस इंसान के एक्सपोजर में जिसने जो सिर्फ एक देहाती ज़िंदगी गुजार के आया हो, जिसके पास बहुत सारे मीडियम्स नहीं थे, बहुत सारे मीन्स नहीं थे, ना वो ज़्यादा पढ़ाई कर सका, ना वो बड़े लोगों में उठ बैठ सका, ना उसको उस चीज़ का अंदाज़ा था, एक्सपोजर नहीं था उसके पास कि भाई बड़े लोगों के साथ क्या बात करनी है, किस तरह की बात करनी है। तो आप देखें अल्लाह जब कहता है ना आसान तक रहू शैया, हमारे लिए लाइफ लेसन्स हैं, आसान तक रहू शैया वह खैर लकुम, बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती हैं मेरे बंदो तुम उसे नापसंद करते हो, हकीकत में वो तुम्हारे लिए बड़ी बेहतर होती है, बहुत बेहतर होती है, वह आसान तुहिब्बु शैया। और अल्लाह कहता है मेरे कितने फैसले ऐसे होते हैं जिन्हें जिन्हें तुम पसंद कर रहे होते हो, लेकिन वो असल में तुम्हारे लिए सही नहीं होते। तो बहुत सी चीज़ें तुम पसंद कर रहे होते हो, लेकिन अल्लाह के फैसले उसके अगेंस्ट में होते हैं, तुम उनको जाना फिर पसंद नहीं करते। तो ये हिकमतें होती हैं अल्लाह की तरफ से, और यही पॉजिटिव थिंकिंग है, यही विजडम है, यही हिकमत है, और यही ज़र्फ़ है, यही सब्र है कि इंसान जो है ना जल्दबाजी ना करे। अब एक एस्पेक्ट है कि इंसान सोचे कि यार अल्लाह ताला तो रहीम है, अल्लाह ताला तो करीम है, अल्लाह ताला तो जो है ना वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, तो अपने माँ बाप से बच्चा जुदा कर दिया। तो मैं ये कहता हूँ कंफर्ट जोन से निकले तो अल्लाह ताला ने वहाँ पहुँचाया ना, वरना एक इंसान के लिए जिसके पास असबाब और वसाइल भी ना हो, असबाब और वसाइल भी ना हो, कैसे ये मुमकिन हो कि वो जाए और अजीज़ मिस्र एक घर के अंदर रहे और वहाँ के सारे जो मामलात हैं, अच्छा दूसरी बात ये वहाँ दूसरी कोई औलाद भी ना हो, तो सारी जो अटेंशन, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन और अटेंशन भी वही बंदा हो, घर के मामलात भी उसको मिल जाएँ, प्लस वो इंसान जो है ना हफीज़ुन भी हो, प्लस वो इंसान अलीमुन भी हो, प्लस वो इंसान नबी का बेटा भी हो, प्लस वो इंसान एक आला अखलाक का मालिक हो, प्लस वो इंसान एक अच्छी सीरत का मालिक हो, इतने सारे कोइंसिडेंसेस, तो ये भी तो उसकी कीमत है। तो जो चीज़ मिली वो ज़्यादा थी, उसकी कीमत ज़्यादा थी, या जो चीज़ छिन गई उसकी कीमत थी, कंपेरिजन करेंगे जो चीज़ मिल गई हमें, अल्लाह कहता है ना वाताकुम मिनकुल लिमा सअलतुम, और हमने तुम्हें वो सब कुछ अता किया जो तुमने मांगा। अल्लाह वाकईतन अगर आप नोट करेंगे अल्लाह हमें वो सब कुछ देता है। तो अल्लाह ताला ने फ्यूचर के लिए तैयार करने के लिए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को एक भट्टी से गुजारा, ये वो आग थी जुदाई की आग, जिसमें याकूब अलैहिस्सलाम भी जल रहे थे, जिसमें यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी जल रहे थे, जिसमें याकूब अलैहिस्सलाम ने ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन नहीं की, उनको पता था कि जो मेरे बच्चे को आगे पीछे कर सकते हैं वो मुझे भी कल को थ्रेट करके करके मार सकते हैं, तो उन्होंने कह दिया वल्लाहुल मुस्तआन, लेकिन क्या है वो आग में जले। और याद रखें सोना जो होता है जब तक वो भट्टी में नहीं जाता, जब तक वो उस रिफाइनमेंट के प्रोसेस से नहीं गुजरता, तब तक वो रिफाइन होके खालिस होके 24 कैरेट का सोना नहीं बनता, तब तक उसके अंदर खोट, उसमें मिलावट और उसके अंदर बहुत सारी जो है कंटामिनेशन होती हैं। लेकिन जैसे आप उसको उस आग में, उस भट्टी में, उस तकलीफ़ में, उस गम में, उस प्रेशर में, उस आजमाइश में डालेंगे, तब जो है ना वो असल में इंसान की जो असलियत और जो अच्छाई और जो खैर है वो उभर के सामने आती है। मैंने बताया ना अच्छी मशीन और एक अच्छा इंसान, उसकी परफॉर्मेंस तब पता चलती है जब उसके ऊपर लोड होता है, वरना स्मूथ और काम वाटर्स में तो सब कुछ ही चल रहा होता है। तो ये अल्लाह ताला कहते हैं इसी तरीके से हमने क्या किया, मकन्ना यूसुफ फिलौत, यूसुफ अलैहिस्सलाम को ज़मीन में ठिकाना दिया, ताकि हम क्या करें उनको तावील अहादीस इल्म सिखाएं, बातों की हकीकत सिखाएं। तो सही बात ही पता चलती है कि
इल्म जो होता है ना मेरे भाइयों, इल्म वो बग़ैर सफ़र के, चाहे वो उर्दू का सफ़र हो चाहे वो इंग्लिश का सफ़र हो, उन दोनों सफ़र के बग़ैर जो है इल्म हासिल नहीं होता। और आगे अल्लाह ताला कहता है वल्लाहु ग़ालिबुन अला अमरी, और अल्लाह ताला ग़ालिब है अपने फ़ैसलों के ऊपर, मतलब वो जो चाहता है फ़आलुल लिमा युरीद, वो जो चाहता है उसको वो कर गुज़रता है। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन जो अक्सर लोग होते हैं वो उस चीज़ को नहीं जानते, जाहिल होते हैं वो। वलम्मा बलगा अशुद्दहु आतैनाहु हुक्मा व इल्मा, और जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपनी अशुद्ध अपनी पीक जवानी के ऊपर पहुँचे, अल्लाह ताला ने उनको हुक्मा व इल्मा दो चीज़ें अता कीं, एक तो उनको हिकमत अता की, एक उनको अल्लाह ताला ने इल्म अता किया। वकज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन, और इसी तरीके से अल्लाह ताला कहते हैं हम मुहसिनीन को, एहसान करने वालों को रिवॉर्ड देते हैं, पे बैक करते हैं। तो ये आज के लेसन्स थे हमारे लिए जो अल्लाह ताला ने सूरह यूसुफ़ में हमारे लिए रखे, जिस के बारे में एक बहुत बड़े इमाम कहते हैं कि जब भी एक इंसान एक सूरह यूसुफ़ को पढ़ेगा इल्ला इस्तराह लहू, उसको सिवाय सुकून राहत और सरेनिटी पीस के कुछ और नहीं मिलेगा। तो इंसान के सारे गमों का एक तरह से इलाज सूरह यूसुफ़ में अल्लाह ताला ने रखा है। तो इंशाल्लाह कल हम जो जुलेखा और जो अज़ीज़ मिस्र की बीवी थी उसका साथ क्या मामला शुरू होते हैं उसको हम शुरू करेंगे। तब तक के लिए हमें इजाज़त दें, अल्लाह ताला हमारे इस पढ़ने को, इस सुनने को, बैठने को, टाइम देने को कबूल फरमाएं और आखिरत में निजात का ज़रिया बनाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।